हेलो दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ सीलिंग फैन असेंबल करना। ये कॉइल है और ये इसका बॉडी। आइए पहले इसके नीचे वाले बॉडी में कॉइल को लगाते हैं। इसे अच्छी तरह फिट कर लेंगे। अब इसके ऊपर वाले बॉडी को लगाएंगे। इसे अच्छी तरह से घुमा घुमा के थोड़ा हैमर से इसे बिठा लेंगे ताकि ये अच्छी फ्री हो। अब स्क्रू एक एक करके हल्का हल्का कसेंगे। अभी हल्का हल्का तीनों स्क्रू कस लेंगे। हल्का ही हल्का फिर कसते जाएंगे। एक बार में पूरे टाइट नहीं करना है, हल्का हल्का कसते जाइए। हल्का हल्का कसते जाइए। हल्का हल्का कसते कसते हम ये पूरा टाइट कर लेंगे। पूरा टाइट कर लेंगे इसे। इसे भी पूरा टाइट कर लेंगे। सबका कर लिया। अब देख लेंगे फ्री है कि नहीं है। अगर फ्री नहीं है तो हल्का सा हैमर से फिर इसे पीट लेंगे। चारों तरफ से ढंग से बिठा लेंगे। फ्री हो गया ये। इस तरह से फ्री कर लेंगे। अब आइए इसका कनेक्शन देखते हैं। चारों वायर को हम नीचे वाले होल से निकाल लेंगे पहले। दो ब्लू, दो रेड। हमने निकाल लिया इसे। अब आइए इसका कंटिन्यूटी पहले चेक कर लेते हैं। ब्लू ब्लू का कर लेंगे। उसके बाद रेड रेड को करेंगे। कंटिन्यूटी चेक कर लिया हमने। और एक रेड और एक ब्लू आपस में जोड़ लेंगे। एक रेड और एक ब्लू छोड़ देंगे। और ये पहले कैपेसिटर होल्डर लगाते हैं। इस तरह से इसको इसमें कस लेंगे ताकि कैपेसिटर इसमें लग जाए। अब कैपेसिटर इसमें लग जाएगा। तब जो हमने रेड और ब्लू को एक में जोड़ा था उसे ऊपर वाले होल में लगाएंगे। इस तरह से ये दोनों वायर बच गए। अब इसमें कैपेसिटर को जोड़ेंगे। एक को रेड में जोड़ देंगे और एक को ब्लू में।
इस तरह से जोड़ लेंगे। उसके बाद हम चेक कर लेंगे कि किस ये दोनों पॉइंट में से किस पे हम कंडेंसर देख लीजिए कैपेसिटर। अब आइए इसे चेक कर लेते हैं। क्योंकि अगर उल्टा वायर लग जाएगा तो फिर ये उल्टा काम करने लगेगा। तो हम पहले चेक करते हैं कि सीधा किस तरफ से चलेगा, फिर उसी में हम सप्लाई देंगे। कैपेसिटर को लगा लेंगे उसके होल्डर में। अब आइए एक जो मैंने रेड और ब्लू को एक में जोड़ा था उसे हम ऊपर वाले होल में लगाएंगे, जो कि हमें ऊपर और नीचे वाले होल में सप्लाई देनी है। इस तरह से कस लें। और जो हमने चेक करा था रेड वाले वायर में हमें उसे हम नीचे लगाएंगे। रेड वाले वायर हमने चेक करा था तो ये हमें फैन सही ढंग से चला। इसे हम नीचे वाले होल में कस लेंगे। और जो कैपेसिटर का दूसरा है वो बीच वाले में, जो कि बीच वाले फॉल्स है, इसी में हम कस लेंगे। अब हमें सप्लाई देने हैं एक ऊपर वाले में एक नीचे वाले में, पॉजिटिव और नेगेटिव। बस इसी तरह। अब आइए इसे चेक कर लेते हैं। एक बार हम ऊपर लगाएंगे ऊपर वाले होल में और एक बार नीचे वाले होल में, लगा के चेक कर लेंगे। अब नीचे वाले में लगाएंगे एक, बीच वाला तो फॉल्स है, एक को नीचे वाले में लगाएंगे। नीचे वाले कस के और हम चेक कर लेंगे। हो गया। अब आइए इसे चला के देखते हैं। सीरीज में चलाएंगे। सीरीज बोर्ड हमने रखा है, पहले सीरीज में ही चला के चेक कर लेंगे ताकि सीधा चल रहा है उल्टा। जी चल रहा है। अगर ये उल्टा चले तो हमने जो नीचे वाला वायर लगाया है उसको बीच में कर लेंगे फॉल्स वाले में। फॉल्स वाले का जो वायर है वो नीचे कर लेंगे, पलट लेंगे। अगर उल्टा चलेगा तो हाँ, अगर सीधा चल रहा तब तो ठीक है। एक बार और चेक कर लेते हैं। दोस्तों अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। ये हमारा तैयार है दोस्तों। इसी प्रकार हम ये करेंगे। धन्यवाद।